हेलो दोस्तों, यूट्यूब जीवन संजीवनी आयुर्वेदा में आपका दिल से स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको पुरानी से पुरानी खांसी को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है और दोस्तों इसको जड़ से कैसे ख़त्म किया जा सकता है। दोस्तों, पुरानी खांसी के चलते रहने से हमें टीबी की बीमारी हो जाती है। दोस्तों, टीबी की बीमारी को भी दूर करने के लिए हमारा यह आयुर्वेदिक नुस्खा जो हम अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को बताएंगे। दोस्तों, इस नुस्खे को करने से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी व टीबी के जैसी बीमारी भी आपकी दूर हो जाएगी। टीबी की बीमारी भी आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, टीबी की बीमारी एक ऐसी खतरनाक बीमारी है जो हमारे शरीर के अंदर प्रवेश होने के साथ ही हमारे कोई शरीर का अस्तित्व नहीं रह जाता दोस्तों, जिसके कारण हमारा शरीर एक खोखला बन जाता है। दोस्तों, हमें थोड़ा भी दूर चलने पर हमारा सांस फूलने लगता है और दोस्तों हमें किसी से बात करते हुए भी परेशानी होती है। रात को नींद न होना, बेचैनी होनी, थकावट होनी और दोस्तों बार बार सांस का फूलना। दोस्तों, यह टीबी की एक पहचान है। और दोस्तों, यदि हम ज़्यादा बोल जाते हैं तो हमारी छाती के अंदर दर्द होने लगता है और दोस्तों दर्द के साथ साथ हमारे खांसने पर ब्लड का आना पाया जाता है। दोस्तों, मलगम के साथ ब्लड यदि आ रहा है तो आपको टीबी की प्रॉब्लम है। दोस्तों, इसका इलाज टाइम पे ही करना बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, यदि टीबी का इलाज हम टाइम पर नहीं कर पाते हैं तो दोस्तों यह जानलेवा बीमारी है। दोस्तों, यह हमारे फेफड़ों को बिल्कुल नष्ट कर देती है। दोस्तों, टीबी की बीमारी और हमारे जो फेफड़े हैं वह सांस लेने के लायक नहीं रहते, योग्य नहीं रहते दोस्तों, जिसके कारण हमारे फेफड़े ब्लड को फेंकने का काम कर देते हैं और दोस्तों हम बोलते हुए भी परेशानी होती है। और दोस्तों, यदि थोड़ी सी भी खांसी आएगी तो हमारा ब्लड का आना ज़रूरी है। और दोस्तों, टीबी के अंदर हमारा सांस बहुत ज़्यादा फूलने लगता है, सिर में दर्द रहने लगता है। दोस्तों, थोड़ी सी भी खांसी हो तो आप ज़रूर इलाज कर लें और दोस्तों घरेलू नुस्खे के साथ आपका यह इलाज जल्दी ही ठीक हो जाता है। दोस्तों, यदि आपको खांसी है तो आपको मेरी पुरानी वीडियो के अंदर बताया गया है अजवाइन का काढ़ा और दोस्तों अदरक का काढ़ा। दोस्तों, यदि आपको अमरूद के पत्ते मिल जाएं तो वो भी उसमें डाल लेने चाहिए और 1 गिलास काढ़ा सवेरे और शाम को पीना चाहिए, सेवन करना चाहिए। दोस्तों, इससे 2 से 3 दिन तक खांसी का नामो निशान मिट जाएगा। दोस्तों, खांसी यदि आपको स्टार्टिंग है तो आपकी 2 से 3 दिन तक खांसी समाप्त हो जाएगी। दोस्तों, आपने काढ़े के साथ साथ आधा चम्मच जीरा, घर के अंदर जो मसाले में यूज़ करते हैं जीरे का आधा चम्मच आपने 3 टाइम खाना है, सवेरे, दोपहर, शाम को। दोस्तों, आधा चम्मच जीरे का खाना है, अध कचरा जीरा। दोस्तों, आधा इसको भून लेना है, आधा इसको कच्चा मिक्स कर लेना है। दोस्तों, आधा चम्मच जीरा खाना है दिन में 3 बार। और दोस्तों, आपने आधा चम्मच जीरे के साथ दिन में जितने हम खिले हुए चने खाएंगे उतना ही हमारे शरीर को खांसी को ज़्यादा फ़ायदा होगा। दोस्तों, खाने में चने का सेवन आप यदि करोगे तो आपका मैदा खुश्क करेंगे और चने खुश्क करने पर हमारी जो खांसी है उसको ठीक करने का काम करते हैं। दोस्तों, यह नुस्खा डेली करना है। धन्यवाद दोस्तों, मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना।